बदलने पर वस्तु का नहीं अल्लाह नहीं कर पाते। समझ ले आप, हम उसी रंग हम परावर्तन के कारण किसी वस्तु को देख सकते हैं। कितनी क्लियर दिखेगी ये दो अलग अलग वस्तुओं के अपवर्तनांक में अंतर होता है। अगर एक ही तरह का अपवर्तनांक है तो हमें ज्यादा अंतर समझ में नहीं आएगा। जैसे रात में भैंस नहीं दिखेगी क्योंकि दोनों का सबसे खराब क्या है, अगर सड़क पे जाएंगे तो शांति से रहेंगे, मारेंगे ना तो साइड में आती है, सोच रहे थे कि एक ने हिल जाते हैं मोटरसाइकिल चार बार अपने तो तुम ही को सोचे कि हिल जाएगी, हिल जाए कूद के तुम ही को सोचे कि भाग जाएगा, अजीब होते हैं। तो आप अपना जितना अंतर आएगा चीजें उतना क्लियर होती है। इसलिए देखिएगा कि जो फैशन डिजाइनर होते हैं लोग इसी तरह से करते हैं कि किस कलर का क्या रहना चाहिए, ऐसा